والصلاه والسلام على رسوله الامين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة وقال تعالى وإن جهنم لموعدهم أجمعين وقال سبحانه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا تزال جهنم يلقى فيها وتقول هل من مزيد حتى يضع رب العزة فيها قدمه فينزوي بعضها إلى بعض فتقول قط قط بعزتك وكرمك متفق عليه وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الشمس والقمر ثوران مكوران في النار يوم القيامة صحل الألباني رحمه الله تعالى وعن مجاهد رحمه الله أنه قال قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أتدري ما سعة جهنم قلت لا قال أجل والله ما تدري حدثتني عائشة رضي الله عنها أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه قالت قلت فأين الناس يومئذ يا رسول الله قال على جسر جهنم رواه الترمذي بسند صحيح وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا حجر رمي به في النار منذ 70 خريفا فلهو يهوي في النار الآن حتى حين انتهى إلى عقارها رواه الإمام مسلم رحمه الله وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ناركم جزء من 70 جزءا من نار جهنم قيل يا رسول الله إن كانت لكافية قال فضلت عليهن 69 جزءا كلهن مثل حرها متفق عليه تمام تعريف هر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم اور جنت کا خالق ہے ہر چیز کا خالق ہے جو اس نے چاہا وہ ہوا جو اس نے نہ چاہا وہ نہیں ہوا انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا عبادت کا طریقہ بتانے کے لیے دین نازل کیا شریعت نازل فرمائی اور وعدہ کیا جو نیکی کریں گے ان کے لیے جنت ہوگی جو برائیاں کریں گے ان کے لیے دوزخ جہنم کا عذاب ہوگا سبحان اللہ ما عظم شانہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم صلاۃ و سلام ہو
अल्लाह के आखिरी नबी इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दात ग्रामी पर, जिन्होंने हदीसों में दोज़ख जहन्नम के बारे में तफसीलात बयान फरमाई, जहन्नम कैसे होगी, क्या होगा, कितने उसके दरवाज़े हैं, किन लोगों के लिए जहन्नम बनाई गई है, कौन लोग जहन्नम में जाने वाले हैं और इंसान अपने आप को जहन्नम से कैसे बचा सकता है। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حمد و صلاة کے بعد آج 3 شعبان 1442 ہجری مطابق 17 مارچ 2021 عیسوی آپ کی خدمت میں ये प्रोग्राम जो एक अहम मौजू पर चल रहा है, मौत से जन्नत तक का सफ़र और कई बातें इस मौजू से मुतालिक मुख्तलिफ़ दुरूस में जो हफ्तावारी इसी वक्त आपके सामने मुख्तलिफ़ वसाइल पर पेश किया जाता है जद्दा से, यहाँ से आपने बहुत सारी चीज़ों को सुना। हमने सिलसिला शुरू किया था कुछ तकरीबन 4 महीने कबल और मौत और उसकी किस्में और मौत के बाद के मराहिल, कब्र, बरज़ख की ज़िंदगी, बरज़ख की तफसीलात, फिर क़यामत की निशानियाँ, फिर क़यामत में जो है क्या कुछ होने वाला है जिसमें जो है दोबारा ज़िंदगी जो होगी मरने के बाद उसकी तफसीलात, और उसके बाद वहाँ अशर का मैदान, लोगों का हिसाब, आमाल नामे का तोला जाना, हौद कौसर, हौद और कौसर, ठीक है, और पुल सिरात, और उसके बाद भी जहन्नम और जन्नत से पहले जहन्नम की पुश्त पर पुल रखा जाएगा, पुल सिरात, फिर उसके बाद एक कंतरा, एक और एक पुल होगा जहां लोगों के हकूक़ के मामले तय पाएंगे कबल इसके कि वो जन्नत में दाखिल हों। ये तमाम बातें हमने बता दिया। अब 2 अहम टॉपिक्स इस सिलसिले के बाकी रह गए हैं। नंबर 1 जहन्नम, जिसको हम शुरू कर रहे हैं अभी, जहन्नम और उसकी तफसीलात, और उसके बाद जन्नत और उसकी तफसीलात। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला वक्त में बरकत दे और अल्लाह ताला हमें ऐसा इल्म हासिल करने वाला बनाए या वो इल्म हमारे पास हो जिस इल्म से हमें नफ़ा हो और ऐसा अमल हमें करने की तौफीक अता फरमाए जो अमल अल्लाह के यहाँ कबूल किया जाएगा। तो नियत हमारी ये है, चूँकि अभी मैंने तारीख बताई आपको, 3 शाबान, कैलेंडर के हिसाब से 4 शाबान हैं, लेकिन चांद जो देखा गया है शाबान का उसके एतबार से, और रुयत असल है, रुयत जिसको कहते हैं, तो चांद देखा गया उस एतबार से आप 3 तारीख हैं, तो उसी वही सही होता है, कैलेंडर में गलती हो सकती है जो हुई है। तो 3 शाबान आज की तारीख है, तो इस महीने में इंशाल्लाह शाबान के हम जहन्नम, यानी आज पहला दर्स है उसका, जो जहन्नम के नामों और उसकी गहराई और जहन्नम की शिद्दत और उसके औसाफ वगैरह जो है बयान करेंगे हम इंशाल्लाह। और 2 हफ्ते भी दर्स चलेगा ये, और शाबान के शायद आखिरी हफ्ते में हम जन्नत को शुरू करेंगे जो रमज़ान से कबल एक पहला रमज़ान से पहले वाला हफ़्ता होगा। और फिर हम ये चाहते हैं, क्योंकि इसके लिए वक्त का मसला है, तो रमज़ान में इंशाल्लाह 2 हफ्ते कम से कम, या मैक्सिमम 2 या 3 समझे, तो 3 भी नहीं, 2 समझे आप, तो 2 हफ्तों में हम इंशाल्लाह जन्नत को मुकम्मल करेंगे। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी फरमाए। जहन्नम, अल्लाहु अकबर, दोज़ख। अल्लाह तबारक व तआला ने पुरानी आयात में उसकी तफसीलात बयान की हैं और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में उसकी तफसीलात बयान की हैं, सलफ़ सालेहीन ने उसका ज़िक्र किया है। ऐसा ज़िक्र मौजूद है कुरान की नुसूस, कुरान और हदीस में और सही आसार में, जहन्नम और उसकी गर्मी, उसका अदाब, उसका जो वस क्वालिटी बयान की गई है, अगर आदमी पढ़े उसको तो घबरा जाए, परेशान हो जाए, उसके दिल पर खौफ तारी हो जाए, और ये होना भी चाहिए।
हम पूरी आयतों को लेकर तो हाजिर नहीं हो सकते हम, क्योंकि आयतें बहुत हैं, जिन आयतों में जहन्नम की तफसीलात मौजूद हैं, मुतअद्दिद आयतों में जहन्नम का जिक्र, और हदीसें भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी आई हैं जहन्नम के मुताबिक। हम चंद एक आपके सामने पेश करने जा रहे हैं ताकि हमें पता चले कि ये जहन्नम कितनी ख़तरनाक चीज़ है और हम इसके इससे बचने की फ़िक्र करें, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है कि आदमी को अगर दोज़ख में डाल दिया जाए तो वो बर्बाद हो जाएगा, नाकाम, सबसे बड़ी नाकामी, सबसे बड़ी नाकामी ये है कि इंसान को कल क़यामत के दिन दोज़ख की आग में फेंक दिया जाए। दुनिया में वो बादशाह था, ताजर था, मुनअम था, नेमतों में पला, कभी कोई तंगी तकलीफ़ दुनिया में नहीं देखी, जैसे आ रही हदीसें, बड़े क्या कहते हैं उसको, लाड़ प्यार से उसकी तरबियत हुई, लाड़ प्यार से उसको पाला गया, बड़ा हुआ, दौलत की अंबार थे उसके पास, बड़ी राहत की ज़िंदगी, सुकून की ज़िंदगी उसने गुजारी, और बहुत तालीम याफ्ता भी था, बड़ी बड़ी डिग्रियां उसके पास थी, अच्छी पोस्ट थी, अच्छी तनख्वाह थी, ऐश इशरत की ज़िंदगी उसने गुजारी, लेकिन अगर क़यामत के दिन उसको जहन्नम में डाल दिया जाए तो वो बर्बाद है, वो नाकाम है। दुनिया में उसको कामयाब समझा गया, लेकिन असल कामयाबी ये नहीं है, बात यहाँ से हम शुरू करेंगे। हकीकी कामयाबी ये है कि मुझको और आपको दोज़ख की आग से बचा लिया गया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, फमन ज़ुहज़िह अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जिसको नार, आग को कहते हैं क्योंकि वो आग है, जहन्नम में, जहन्नम में आग है, जिसको जहन्नम की आग से दूर कर दिया गया, मतलब दाखिल नहीं किया गया उसको, फमन ज़ुहज़िह अनिन नार, नार से जहन्नम की दूर कर दिया गया, वह उदखिलल जन्नत, जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फ़क़द फ़ाज़, वो कामयाब, क़द अफ़लहल मुमिनून, अहले ईमान कामयाब हो गए। उनकी पूरी सिफात को जिक्र करने के बाद अल्लाह ताला फरमाता है आखिर में कि ये जन्नत के मुस्तहिक़ हैं, जन्नत में जाएंगे। तो जो लोग जहन्नम से बचा दिए जाएंगे वो हकीकी कामयाबी होगी, क्योंकि वहाँ दो ही घर हैं, याद रखना, जो जहन्नम में जाएगा वो जन्नत में नहीं जाएगा जनरली तौर पर, और जो जन्नत में जाएगा वो जहन्नम में नहीं जाएगा। हाँ, उसमें तफसील है, जैसे आगे आएगी बात, बाज़ लोग सिर्फ अपने अजाब, अपनी सज़ा काटने के लिए जहन्नम में जाएंगे, मुवाहिदीन, जिन्होंने अपने गुनाहों से तौबा नहीं की, और मुवाहिदीन जिन्होंने अपने गुनाहों से तौबा नहीं की और अल्लाह ताला ने उनके बारे में ये फ़ैसला किया कि इनको इनके गुनाहों की सज़ा मिले, वो जाकर सज़ा काट के आएंगे। लेकिन मैं जनरली बात बता रहा हूँ आपको कि ठिकाना असल, जिसको हमेशा रहना, या जहन्नम में रहेंगे या जन्नत में रहेंगे, कोई और घर नहीं है। अब ये दुनिया की जो ज़िंदगी, जिसमें मैं और आप हैं, ज़िंदगी है ये, हम इसमें तय कर लेंगे हमको कहाँ जाना है, जन्नत या जहन्नम। सवाल करो तो हर आदमी यही बोलेगा कि जहन्नम किसको जाना है भाई, ये कौन सा सवाल है, किसी को नहीं चाहिए जहन्नम, लेकिन करते हैं वही काम, रास्ता वही पकड़े हुए हैं जो जहन्नम में ले जाकर फेंकने वाला है, सीधे जहन्नम में ले जाकर फेंकने वाला है। आमाल वही, जैसे शिर्क है जहन्नम में ले जाएगा, बिदअत है जहन्नम में ले जाएगी, गुनाह है जहन्नम में ले जाएंगे, बदकारियाँ हैं जहन्नम में ले जाएंगे, अल्लाह की नाराज़गी है, ये सारे काम कर रहे हैं। अच्छा, रास्ता पता ही नहीं जन्नत का, और जहन्नम के रास्ते पे चलते जा रहे हैं। इबलीस की हर बात पर लब्बैक कहते हैं, नफ्सानी ख्वाहिशात के ताबे हैं, और अल्लाह की इबादत से दूर है ज़िंदगी। मालूम है कि जन्नत किससे मिलेगी, लेकिन करते नहीं हो, और फिर उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह जहन्नम में नहीं दाखिल करे। अरे भाई, उम्मीद रखिए ठीक है, लेकिन काम भी तो कीजिए, ऐसा काम ऐसा कीजिए कि जिससे जहन्नम से बचा लिया जाए आप। बहरहाल, अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, रहम फरमाए हम लोगों पर, बहुत ख़तरनाक चीज़ है जहन्नम की आग। सलफ़े सालहीन डरते थे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरानी आयात जिसमें जहन्नम का अज़ाबों का ज़िक्र होता तो आप रोते थे, जन्नती रसूल हमारे, और आपके आपकी जिस्म से, आपके मुँह से, मुबारक मुँह से ऐसी आवाज़ आती जैसे कोई चीज़ पक रही हो हांडी में। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जहन्नम का जिक्र करते, उनके अज़ाबों की तफसीलात बयान करते तो सहाबा की दाढ़ियाँ तर हो जाती, रोते थे वो सहाबा जो जन्नती सहाबा है। आइए सिलसिला शुरू करते हैं, जहन्नम के नाम,
قرآن میں جہنم کے مختلف نام آئے ہیں اور بعض احادیث میں جہنم کے مختلف نام آئے ہیں. النار اس میں سے ایک نام ہے, سورہ آل عمران میں موجود ہے. ربنا انک من تدخل النار فقد اغزیت وما للظالمین من انصار. اے ہمارے پروردگار, جس کو تو آگ میں داخل کر دے تو اس کو تو نے ذلیل کر دیا, وہ سب سے بڑا ذلیل اور رسوا انسان ہے جس کو آگ مل گئی اور ظالموں کے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں. تو نار مشہور ہے, نار آگ کو کہتے ہیں. تو جہنم کے ناموں میں سے ایک نام نار ہے اور ایک نام اس کا جہنم ہے, جو کہ اردو میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. ہم کہتے ہیں جنت و جہنم, جہنم بھی اس کا نام ہے. اور سورہ حجر میں قرآن کی آیتوں میں بہت ساری آیتوں میں اس میں سے ایک آیت وہ انّا جہنم لموعدہم اجمعین, جہنم ان کا ٹھکانہ ہو. اور ایک آیت اور ایک نام جہنم کا ہے دوزخ کا نام. دوزخ اردو میں بولتے ہیں, دوزخ لفظ نہیں آیا ہے. تو جہنم عربی لفظ ہے جو اردو میں سے. لوا ایک نام ہے جو ہے سورہ معارج میں اللہ تعالیٰ نے کلا انہا لوا نزعت للشوا. اسی طریقے سے ایک چوتھا نام ہے جہنم کا, وہ ہے سقر, جو سورہ مدثر کی آیتوں میں آیا. اسلیہ سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر. اسی طریقے سے حطامہ ایک نام ہے, الحطامہ, جو سورہ حمزہ میں آیا ہے. آپ پڑھتے ہیں نمازوں میں کلا لینبذن فی الحطمہ وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ. تو یہ جہنم کا نام حطمہ, الحطمہ. اسی طریقے سے ایک اور ایک نام ہے الجحیم, جہنم کا نام ہے, جو سورہ شعرا میں یہ آیت یہ نام استعمال ہوا, یہ نام آیا ہے. اللہ نے فرمایا وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ. اسی طریقے سے یہاں جہیم, بُرِّزَتِ الْجَحِيمُ, جہنم, جہنم کا نام ہے. اسی طریقے سے جہنم کا ایک اور ایک ساتواں نام ہے السعیر, جو سورہ شورا میں یہ نام آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ. ایک جماعت جنت میں ہوگی, ایک جماعت سعیر میں ہوگی. سعیر جہنم کا ایک نام. اسی طریقے سے ایک آٹھواں نام آیا ہے اور وہ ہے الہاویہ. اللہ تعالیٰ نے سورہ قاریہ میں بیان فرمایا جو ہم پڑھتے رہتے ہیں وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. یہ ہاویہ جہنم کا نام. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. تو اس طریقے سے یہ مختلف نام جو ابھی آپ نے آٹھ نام سنے ہیں, یہ جہنم کے نام استعمال ہوئے ہیں. چلیے, جہنم کی وسعت, اس کی چوڑائی یا وسعت کے بارے میں بخاری مسلم کی اس حدیث کو آپ سنیں, جس میں جو انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, میں نے پڑھی آپ کے سامنے. کتنی وسیع ہے جہنم. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جہنم میں لوگوں کو ڈالا جائے گا جہنم میں, جہنمیوں کو, دوزخیوں کو. یہاں تک کہ جہنم کہے گی اور اے اللہ, حل من مزید, اور یہاں تک کہ اللہ رب العزت اپنا قدم رکھے گا تو وہ سمٹ جائے گی اور کہے گی قط قط بعزتی کا و کرمی کا, تیری عزت کی قسم, تیرے کرم کی قسم, بس بس. اس حدیث کو امامین شیخین نے روایت کیا. اس حدیث میں جہنمی میں جب جہنمیوں کو داخل کیا جائے گا اس کے بارے میں ہے کہ میں انسانوں سے, اللہ قرآن کے, میں انسانوں سے اور لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ, قرآن کی قائد, میں انسانوں سے اور جنوں سے جہنم کو بھر دوں گا. اللہ کہتا ہے فل, بہت سارے انسان, سارے کافر جہنم میں. خیر وہ آخر میں آئے گی بات, یا اگلے درس میں آئے گی وہ بات کہ جہنم میں کون کون لوگ جائیں گے. تو جہنم کتنی وسیع, آپ دیکھیے جہنم میں لوگوں کو داخل کیا جائے گا. وہ کہتی رہے گی اے اللہ اور دے اور دے اور دے لوگوں کو, اور دے جلانے کے لیے, یہاں تک کہ اللہ قدم رکھے گا اپنا عز و جل تو وہ سمٹ جائے گی. تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جہنم کتنی وسیع ہے. ایک اور ایک صحیح حدیث ہے جو اس سے پہلے آپ نے سنی ہے حدیث. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا سورج اور چاند کو دو بیل بنا کر آگ میں ان کو پھینک دیا جائے گا قیامت کے دن. سورج اور چاند کو آگ میں پھینک دیا جائے گا, کیوں؟ تاکہ بتانے کے لیے ان لوگوں کو جو سورج اور چاند کی عبادت کرتے تھے. یاد ہوگی آپ کو, یہ حدیث بتایا تھا میں نے, مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جو لوگ سورج کی عبادت کرتے ہیں, جو لوگ چاند کی عبادت کرتے ہیں, ان کو بتانے کے لیے کہ یہ جو ہے سورج اور چاند یہ معبود نہیں ہے, یہ عبادت کے قابل نہیں تھے تم, یہ اللہ کی مخلوق ہیں,
तुम इनको, इनकी पूजा करते थे, इनकी इबादत करते थे, उनको जहन्नम में फेंक दिया जाए। अब सूरज को जहन्नम में फेंका जाएगा, चांद को जहन्नम में फेंक दिया जाएगा, डाल दिया जाएगा। सूरज कितना कितना बड़ा है, कितना वसी है सूरज, आप अंदाजा कीजिए। सूरज कितना वसी है, सूरज निकलता है पूरी दुनिया में, उसकी रोशनी से लोग फायदा उठाते हैं। चांद कितना कितनी अजीम मखलूक है, सूरज कितनी अजीम मखलूक है। इसको जब जहन्नम में डाल दिया जाएगा, जो सही हदीस है अबू हुरैरा की जो हमने सुनी अभी, इससे पहले भी सुनी, तो इससे आप या हम समझ सकते हैं कि उसकी वसअत कितनी ज़्यादा होगी। इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह, जो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द हैं, कहते हैं कि मैंने अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुझसे सवाल किया, अतदरी मा सअत जहन्नम, क्या आपको पता है कि जहन्नम की वसअत, उसकी कुशादगी कितनी है। कुल्तुला, इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मैंने कहा मुझे नहीं पता कि वो कितनी वसी है। तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, अजल वल्लाहि मा तदरी, सही है कसम अल्लाह की तुम्हें नहीं पता। उसके बाद हदीस सुनाते हैं उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की, हद्दसतनी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मुझसे अब्दुल्ला बिन अब्बास, मुझसे उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने यह हदीस बयान की कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सुना, ये सवाल किया इस आयत के बारे में जो सूरह ज़ुमर की आयत है। क्या है वो आयत, वल अर्दु जमीअन क़ब्ज़तुहु यौमल क़ियामा वस्समावातु मतवियातुन बियमीनी, कि ज़मीन पूरी क़यामत के दिन अल्लाह की मुट्ठी में होगी। पूरी ज़मीन, कितनी ज़मीन है, सातों ज़मीन, क़यामत के दिन अल्लाह की मुट्ठी में होगी, और सातों आसमान अल्लाह के दाहिने हाथ में लपेटे हुए होंगे। कालत, इस आयत के बारे में पूछती हैं उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़ऐना नासु यौमइज़िन, अल्लाह के रसूल सल्लम, उस वक्त जिस वक्त सातों ज़मीन अल्लाह की मुट्ठी में होंगे, सातों आसमान अल्लाह के दाहिने हाथ में लपेटे हुए होंगे, तो उस वक्त लोग कहाँ होंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया, अला जिसरी जहन्नम, सारी इंसानियत उस वक्त जहन्नम के पुल पर होंगे, जहन्नम की पुल पर। इस हदीस को इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैहि सही सनद से नकल किया है। इस हदीस से क्या मालूम होती है, बातें बहुत हैं इस हदीस में जो अल्लाह की सिफात वगैरह जिक्र की गई हैं कि अल्लाह का दाहिना हाथ है, ठीक है। मौजू से मुतालिक जो चीज़ है, जो अब्दुल्ला बिन अब्बास रहमतुल्लाह अलैहि इस आयत को दलील बनाकर या इस हदीस को समझाते हैं इमाम मुजाहिद को, अपने शागिर्द को, कि उस हद का अंदाज़ा करो इससे कि कितनी कुशादा है जहन्नम के उस पर जो पुल रखा जाएगा, सारी इंसानियत, सारी मखलूक उस पर होगी वहाँ पर, जब आसमानों को लपेट दिया जाएगा, ज़मीन को अल्लाह की मुट्ठी में, ज़मीन अल्लाह की मुट्ठी में होगी। इससे इंसान अंदाज़ा कर सकता है कि किस कदर जो है जहन्नम वसी है। जहाँ तक उसकी गहराई है, उस सिलसिले में एक हदीस सही मुस्लिम की मैं आपको बताऊँ, गहराई समझते हैं, उम्क, गहराई उसकी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, ये सही मुस्लिम की हदीस है, दरअसल ये एक इस हदीस का पस मंज़र है कि एक आवाज़ सुन, नबी सल्लम सहाबा के साथ बैठे थे, पत्थर गिरने की आवाज़ सुन, तो अल्लाह के नबी सल्लम ने बयान फरमाया कि ये आवाज़ जो तुमने सुनी है पता नहीं क्या है, किस चीज़ की आवाज़। कहा कि नहीं, थोड़ा उनसे एक आवाज़ आई, एक जो पत्थर गिरने की जैसे आवाज़ आती है। अल्लाह के नबी सल्लम ने बयान फरमाया, हादा हजर रुमिया बिही फिन्नारी मुंदु सबईन खरीफा, ये पत्थर जिसके गिरने की अभी तुमने आवाज़ सुनी, 70 साल पहले इसको फेंका गया जहन्नम में। कितने, 70 years before, 70 साल पहले फेंका गया इसको, अब वो जहन्नम की गहराई में गिरा। फेंका गया तो जहन्नम में जो गिरा वो अब गिरा जिसकी आवाज़ तुमने सुनी। हदीस को इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह रिवायत किया, आप इसका अंदाज़ा लगाइए। एक चीज़ फेंकना, मैं क्या बताऊँ आपको, आप समझते हैं सब चीज़, कोई भी चीज़ हो, ये पेन है मेरा, ठीक है, फेंको तो देखिए कितना टाइम लगा गिरने, पेन गिरा ना अभी, 70 साल लग रहा है गिरने के लिए, उसकी गहराई कितनी होगी जहन्नम की, अल्लाह बचाए मुझे और आप। तो इससे समझ सकते हैं हम
कि नफसानी ख्वाहिशात की तबाह में पढ़कर जो जहन्नम के रास्ते में हम हमारी औलाद चल पड़ी, अल्लाह माफ़ फरमाए हम सबको, जहन्नम के रास्ते पे चलते हैं, एहसास नहीं है, फिक्र नहीं है, कितनी ख़तरनाक है जहन्नम। इसका डीप 70 साल पत्थर गिर गया, पहुंचा नहीं जहन्नम में, गिरता जा रहा है, क्यों? उतनी गहराई है उसकी। अल्लाह, इसी तरीके से जहन्नम की गर्मी के बारे में अगर आप पूछें, तो इस सिलसिले में भी मुत्तफ़क़ अलैह एक हदीस मैंने आपको सुनाई, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस, अबू हुरैरा, हदीसें बहुत है, मैंने कहा मैं एक एक ले रहा हूँ ताकि जो है एक अंदाज़ा हो जाए, क्योंकि वक्त नहीं है हमारे पास ना, रमज़ान आ रहा है, जन्नत भी बयान करनी है इंशाल्लाह। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुम्हारी ये जो आग है ये जहन्नम की आग का 70 गुना है, 70वां हिस्सा है। नारुकुम जुज़ुम मिन से, ये एक हिस्सा है 70 में से, मतलब ये हदीस, तुम्हारी ये जो दुनिया की आग है ये जो है जहन्नम की आग जो 70 गुना इससे ज़्यादा है, उसका एक हिस्सा ये है। क़ीला या रसूल अल्लाह, ये सुनकर सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह इनकार से काफ़ी है, यही काफ़ी है जलाने के लिए, मतलब ये जो आग है दुनिया की, यही जलसा देने के लिए ख़त्म करने के लिए, बर्बाद करने के लिए, इंसान के लिए यही आग काफ़ी है। आप फरमा रहे हैं 70 गुना इससे ज़्यादा, ये तो एक हिस्सा है उसका, 70 का एक पार्ट है 70 में से, यही काफ़ी हो गई इंसान को बर्बाद करने के लिए, मतलब है साबन। क़ाल नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फिर आगे, फुद्दिलत अलैहिन्न बितिस्अतिन व सित्तीन जुज़अन, इससे ज़्यादा बढ़ा दी गई है, कितनी? 69, 70 में से एक है ना ये, तो बचे कितने? 69 दर्जा ज़्यादा है। कुल्लुहुन्न मिसल हर्रिहा, और इसके जैसे सबकी गर्माहट होगी, शिद्दत उसकी इसी की तरह होगी। एक आग, एक हिस्सा 70 में से एक है, तो 69 इससे ज़्यादा होगी। इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने सनद को रिवायत किया। थोड़ा गौर कीजिए यहाँ, ये जो आग दुनिया के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी तरफ इशारा करते हुए अपने सहाबा को समझा रहे हैं, तो ये जो दुनिया की आग है ये क्या काम करती है आप बखूबी जानते हैं, गोश्त को गला देती है, हड्डियाँ जो है वो हो जाते हैं, क्या बोलेंगे, पिघल जाते हैं ना। अब आग पर पकाएं हड्डी ज़्यादा देर तक, अगर आप एक लिमिट तक, ख़वातीन जानती हैं, औरतें और मर्द भी जो पकाने वाले हैं, बेचारे बोलना पड़ता है क्योंकि बहरहाल, तो वो पकाते हैं तो उनको पता है कि कितनी देर आग पर आपको खाना रखना, सालन रखना पड़ेगा, गोश्त रखना पड़ेगा, ज़्यादा देर रखें तो हड्डी भी जो है वो गल जाएगी। ये दुनिया की आग है, ठीक है, और इंसान को जला देती है। कितने लोग जल गए, घर जल गया, लोग जल गए, जिस्म जल जाते हैं, राख का ढेर हो जाते हैं, ये दुनिया की आग इंसानों को जला देती है। और बाज़ दुश्मन, बाज़ इंसान जिनको अल्लाह का खौफ अल्लाह का डर नहीं है, वो जो है जैसे शौहर ने बीवी को जला दिया, बीवी ने शौहर को जला दिया, बाप ने बच्चों को जला दिया, इंसान ने इंसान को, दोस्त को जला दिया, जला देते हैं आग से, बिस्मिल्लाह, तो आदमी जल जाता है, ख़त्म हो जाती है उसकी बॉडी, सब कुछ ख़त्म फौरन। ये दुनिया भी आग का ये हाल है, जहन्नम की आग 69 दर्जा ज़्यादा है इससे, इस हदीस में अल्लाह के उसमें बयान फरमाया, तो उसका क्या हाल होगा आप अंदाज़ा। लू से जहन्नम की, ये दुनिया की आग की लू से लोग मर जाते हैं, हमने कितना सुना है, बाद बच्चे जो है याद है गर्मी में जो है जो समर होता है, गर्मी का मौसम शुरू हो रहा है, तो लोग फिरते हैं बच्चे पास, खेलते ज़्यादा हैं, लू लगकर मर गए बच्चे गर्मी की, डामर पिघल जाता है, मैंने बताया था कुवैत की रोडों का, और दुनिया में बहुत सारे वहाँ सबसे ज़्यादा गर्मी होती है, ऐसे बताया गया, अल्लाह आलम कहाँ ज़्यादा होती है। तो ये जो है दुनिया की गर्मी का असर है, या कहें आग की हम बात कर रहे हैं तो आग का असर है, तो जहन्नम कैसी होगी आप इसका अंदाज़ा लगाएं। अल्लाह महफूज रखे मुझे और आपको। इसी तरीके से एक हदीस है जहन्नम के सिलसिले में, जो मैंने इससे पहले आपको बताया था, याद होगा आपको, कि उत
عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, لو ان قطرۃ من الزقوم, قطرات لو ان قطرۃ من الزقوم قطرت فی دار الدنیا لافسدت علی اہلھا معیشہم, رواہ النسائی والترمذی وابن ماجہ, سنن نسائی سنن جامع ترمذی اور سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ایک قطرہ اگر دوزخ کی آگ کا, ایک قطرہ جہنم کا اگر زمین میں ڈال دیا جائے, کتنا گرم ہوگا اندازہ لگائیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تو دنیا والوں کی معیشت تباہ ہو جائے گی پوری, ان کی کھیتی باڑی, ان کا کھانا پینا سب ختم, ساری زراعتیں تباہ ہو جائیں گی ایک قطرہ اگر دوزخ کی آگ کا زمین پر گر جائے. تو ایک قطرے کا یہ عالم ہے تو اندازہ لگا سکتے ہیں, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ جو جہنم ہوگی اس کا کیا عالم ہوگا. اسی طریقے سے وہ مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جہنم دنیا میں سخت گرمی جو ہوتی ہے یہ جہنم کی سانس کا اثر ہے. پوری حدیث ایسے ہے کہ اشتکت النار الی ربیہا, دوزخ کی آگ نے اپنے رب سے شکایت کی کہ میرا ایک حصہ دوسرے حصے کو ختم کر رہا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک حصہ دوسرے حصے کو کھا جا رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو نفس دو سانس کی اس کو اجازت دی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں دنیا میں جو سخت گرمی پڑتی ہے وہ جہنم کی سانس کا اثر ہے, اور جو دنیا میں سخت سردی ہوتی ہے وہ بھی جہنم کی سانس کا اثر ہے. سخت گرمی دنیا میں پڑتی ہے جس میں لوگ مر جاتے ہیں, روڈ خراب ہو جاتے ہیں, یہ سانس کا اثر ہے جہنم کی. تو سانس والی جہنم جو اوپر ہے آسمان میں وہ کیسے ہوگی, یہ چیز ہم سمجھ سکتے ہیں. وقود, ایندھن اس کا لوگ اور پتھر بنیں گے, جیسے سورہ بقرہ کی آیتوں میں اس کو بنایا گیا پتھر سے, جن پتھروں کی عبادت کی گئی اللہ کے سوا, اور لوگ جو ہوں گے جہنمی ان سے سلگائی جائے گی آگ. اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے سورہ بقرہ کی آیت, فَإِلَّمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, اگر تم نہیں کرتے ہو اور تم ہرگز نہیں کرو گے. موضوع سے متعلق آگے اگلی آیت ہے, فَاتَّقُوا النَّارَ, اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن لوگ اور پتھر بنیں گے, یعنی جہنم کی آگ جس کا ایندھن وقود, جسے جلاتے ہیں نا, تو پتھروں سے اور لوگوں سے جہنم کو سلگایا جائے گا, جلایا جائے گا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, حجارت من کبریت خلقہ اللہ عندہ کما شاء, حجارت من کبریت, کیا کہتے ہیں اس کو, کبریت کو, ماچس, ماچس جس سے جلاتے ہیں, تو ماچس پتھر کی ماچس ہوگی, اللہ تعالیٰ جیسے چاہے گا ویسے پیدا کرے گا. اس کو صحیح ترغیب و ترغیب میں امام البانی رحمہ اللہ نے اس قول کو نقل کیا ہے. جہاں تک جہنم کی آواز ہے, اس میں جو جہنم کے جلنے کی آواز, تو یہ بڑی دور سے لوگوں کو سنائی دے گی, جیسا کہ سورہ ملک کی آیتوں میں اس کی خبر دی گئی, سورہ فرقان سورہ ملک کی آیتوں میں اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے, سورہ فرقان کی آیت, اذا رآتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیضا وزفیرا, لوگ اگر جہنم کو دور سے بھی دیکھیں گے تو بہت دور سے بھی اس کے جلنے کی یا جلانے کی اور اس کے غصے کی, جہنم کی آواز لوگوں کو سنائی دے گی. اور سورہ ملک کی آیت, اذا القوا فیها سمعوا لها شہیقا وهی تفور, وہ پکے گی جب, تو لوگوں کو جب داخل کر دیا جائے گا تو بڑی دور سے اس کی آواز کو سنیں گے. جہاں تک اس کے جہنم کے داروغوں کا تعلق ہے, تو اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے, علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون, سورۃ تحریم کی آیت, اس پر کچھ فرشتے مقرر ہیں جو داروغے ہوں گے جہنم کے, وہ بڑے سخت قسم کے فرشتے ہوں گے جو اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے ہیں, جو اللہ ان کو حکم دیتا ہے وہ کر گزرتے ہیں. اس کے بعد قیامت کے دن جہنم کو لایا جائے گا. کیسے لایا جائے گا؟ اس سلسلے میں صحیح مسلم کی حدیث ہے,
और लाने की खबर, जहन्नम को लाया जाएगा, जहाँ लोग होंगे वहाँ जहन्नम को घसीट कर लाया जाएगा, जहाँ लोग मैदान हशर में होंगे लोगों को जहन्नम लाया जाएगा। तो इसका जिक्र कुरान की सूरह फजर की आयत में है, अल्लाह ताला बयान फरमाता है वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसान व अन्ना लहु ज़िक्रा। उस दिन यानी क़यामत के दिन जहन्नम को लाया जाएगा अल्लाह के हुक्म से, तो इंसान उस वक्त जहन्नम को देखकर नसीहत हासिल करेगा। लेकिन क्या फ़ायदा उस दिन की नसीहत हासिल करने का? नसीहत तो दुनिया में लेनी थी, सुधरना था दुनिया में, समझना था दुनिया में, लेकिन क़यामत के दिन जब जहन्नम को फरिश्ते घसीट कर लाएंगे, तो अभी हदीस आ रही है कि कैसे लाएंगे, तो उस वक्त देखकर नसीहत हासिल करेगा, सबक हासिल करेगा। लेकिन उस वक्त सबक हासिल करना, उस वक्त समझने का कोई फ़ायदा इंसान को नहीं होगा, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी होगी। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया युता बि जहन्नम यौमइज़िन लहा सबउन अल्फ ज़िमाम मा कुल ज़िमाम सबउन अल्फ मलक यजुर्रूनहा अलहदीथ कमा कल। सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं जहन्नम को क़यामत के दिन लाया जाएगा, कहाँ? जहाँ लोग होंगे लाया जाएगा। कैसे लाया जाएगा? 70,000 नकील उसके होंगे, नकील समझते हैं ऊंट, ऊंट को घसीटने के लिए जो उसके लगाम या नकील लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है ना, वो ज़िमाम उसको कहते हैं। 70,000 नकीलें होंगी। फरमाते हैं आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक नकील पर या हर एक नकील को घसीट कर लाने के लिए 70,000 फरिश्ते होंगे, 70,000 नकीलें होंगी, लगाम बोलिए नकील बोलिए 70,000, और हर एक नकील को पकड़ कर खींचने के लिए 70,000 फरिश्ते होंगे। अल्लाह, वो कवी ताकतवर फरिश्ते, एक एक फरिश्ते की ताकत कितनी है अल्लाह बेहतर जानता है, कवी फरिश्ते जो जहन्नम को घसीट कर लेकर आएंगे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम में हमें खबर दी है। अल्लाह अकबर। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु की एक और एक हदीस जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सुनिए हदीस, सही इब्न हिब्बान की रिवायत है, उसमें फरमाते हैं युनादिन मुनादिन, ऐलान होगा, फरिश्ता ऐलान करेगा या ऐलान करने वाला ऐलान करेगा, लयल्हक़ु कुल्लु क़ौमिन बिमा कानू यअबुदून, जो जिसकी इबादत करता था उसके साथ हो जाए, जो जिसकी इबादत करता था उसके साथ हो जाए। तो अहलुस सलीब यानी क्या बोलेंगे सलीब को, ये प्लस प्लस जो है ना क्रिश्चियंस, तो क्रिश्चियंस जो है सलीब वाले अपने सलीब के पीछे, क्योंकि सलीब की इबादत करते हैं ना वो, आपने देखा ना ये क्या बोलेंगे प्लस बोलते हैं ना उसको, उसके पीछे चले जाएंगे, और बुतों की इबादत करने वाले बुतों के पीछे चले जाएंगे, जो जिसको माबूद समझकर उसकी इबादत दुनिया में करता तो वो चले जाएंगे, अब सिर्फ वही लोग बाकी रहेंगे जो अल्लाह की इबादत करने वाले थे, नेक और बुरे, अच्छे और बुरे, और बाद अहले किताब भी रहेंगे। फिर जहन्नम को लाया जाएगा, यही है असल मौजू से मुताले बात, तुम मयूता बिना, और उनके सामने जहन्नम ऐसी पेश की जाएगी गोया के शराब, शराब समझते हैं आप, दूर से पानी नज़र आता है लेकिन पानी होता नहीं है, उनको ऐसे पेश किया जाएगा। ये भी हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिससे जो है जहन्नम को कैसे लाया जाएगा ये इसका अंदाज़ा होता है। और दूसरी बात, ये जहन्नम आसमानों में है, इसकी भी दलील हमें इन हदीसों से मिलती है जो अभी आपने हदीसें सुनी। उस वक्त लोगों का क्या आलम होगा और कैसे जहन्नम के दरवाज़ों से लोगों को दाखिल किया जाएगा, इसकी तफसीलात इंशाल्लाह आइंदा दर्स में आपकी खिदमत में आ रही है। और भी दुखुल कैसे होगा, कौन लोग जहन्नम में दाखिल होंगे, अल्लाहु अकबर, उनके साथ कैसे अजाब होगा, ये तमाम तफसीलात आइंदा दर्स में पेश की जाएंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस जहन्नम से, जिसकी गहराई को हमने सुना, नाम उसके मुख्तलिफ हमने सुने, उसकी शिद्दत को हमने सुना, उसकी गर्मी को हमने, तपिश को सुना, मैंने कहा ना मैंने चंद, देखिए अजा हो गई वक्त आ गया, मैंने चंद चीज़ें बताएं, वरना अगर आए थे एक एक आयत अगर पढ़कर सुनाएं आपको तो बहुत जो है बड़ा मामला होगा। आपसे मेरी मुद्दबाना गुजारिश है कि आप कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़ें,
ताकि जहन्नम की मुतालिक जो भी आयत है आपको जहन्नम की आयत जहाँ भी नहीं मिलती है, नार जहन्नम ये अल्फाज मिलते हैं ना, जहीम नार, उसके तर्जमे को देखिए तो आपको अंदाज़ा होगा कि जहन्नम कितनी ख़तरनाक चीज़ है, जो क्या क्या करेगी जहन्नम इंसान को। उसे अंदर दर्श में चंद बातें हैं कि जिल्द का आलम क्या होगा, जहन्नम कैसे जलाएगी, जलाने के बाद क्या हाल होगा इंसान का, ये तमाम चीज़ें अजाब जो जहन्नम कह रहे हैं। भाई मैं क्या बोलूँ, बस वक्त भी ख़त्म हो गया। ये आग हम इतनी दूर भागते हैं इससे, बच्चों को दूर करते हैं, औरतें पकाती भी हैं तो सेफ पकाती हैं दूर होकर, क्योंकि ये एक एक हिस्सा जो 70 में से, इसको हम इससे बचने के लिए इतनी कोशिशें करते हैं भाई। और ये जो गर्मी है उसकी सांस का असर है, इससे बचने के लिए क्या क्या कोशिशें करते हैं, एसियाँ चल रही हैं, गाड़ी एसी, घर में एसी, एयर कूलर का इंतज़ाम लोग करते हैं, ठंडक हासिल करने की हर मुमकिन हर जगह कोशिशें करते हैं, ठीक है, छाँव में जाते हैं, तो जहन्नम पर कैसे बर्दाश्त, कोई नहीं बर्दाश्त कर सकता है। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि हम ख्वाहिशात में पढ़कर अपनी आखिरत को बर्बाद कर रहे हैं। कोशिश कीजिए क्योंकि कोशिश ही हम कर सकते हैं दुनिया में जहन्नम से बच जाएं। इसीलिए अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नार, अपने आप को और अपने घर वालों को जाओ, क्योंकि आदमी सबसे अपने पहले, आग लगेगा तो मैं पहले भागूंगा, मुझे फिक्र होगी खान साहब की, हामिद भाई की भी, भाई भागो भाई आग लग गई घर में, लेकिन पहले मैं अपने आप को इस आग से बचने के लिए इस शुगर से, इस बिल्डिंग से भागने की कोशिश करूँगा, फिर हामिद भाई और खान साहब वगैरह भी भागेंगे यहाँ से, ठीक है, फिर मुझे अपनी फैमिली की भी फिक्र होगी, कहीं मेरे घर में तो आग नहीं लगनी। तो जहन्नम से बचने के लिए इंसान कोशिश करे, और वो कोशिशें सिर्फ आँख बंद करने से पहले ही हम कर सकते हैं, वरना बर्बादी है। अल्लाह महफूज रखे, अल्लाह महफूज रखे, अल्लाह ताला मुझे और आपको जहन्नम की आग से महफूज रखे, अल्लाह ताला जहन्नम से और जहन्नम वालों के काम से हम सबको बचाए, आमीन। واخر دعوانا رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته كفاره المجلس سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك